Good morning, students. Welcome back to the online sessions of class 9th maths. I hope you and the family will be safe in this pandemic situation. So I requested to you just to go outside your home if necessary, and also avoid to go into the crowded places because you have seen that there is a very much faster COVID-19 virus that can be spread out in nearby places. So we have to take care of it, and whenever you have to go outside your home, so use a face cover, mask, always take sanitizers with you. Always we wash your hands within a specific time of interval, that's 20 seconds. So once again, stay home and stay safe, right? Now, the students, today we are discussing about the new chapter of your syllabus of NCERT of Standard 9, that is chapter number 6, whose name is Lines and Angles. Now, before we discussing about the lines and angles, we have already studied about this concept in the previous classes. Generally, when we are discussing about the geometrical forms, geometry. Geometry is what? Geometry is a part of the two substances of the names which call geo and metry. Geo is called as earth, metry is called as a measurement. So measurement of the earth formation, geometry. Right? So, if we are discussing about this formation of geometry, there is a different segments is there. One is called as the definite terms, one is called as the undefinite terms. In which different kind of the substance which can be evaluated, like lines is there, point is there, ray is there, angle is there, line segment is there, ray is there. As formation, different type of the shapes and the figures that we have already discussed in the previous class. But in this chapter, we are only discussing about the main things which is called lines and another is called angles. Now, if discussing about the lines and angles, in these two things which we have to be discussing about them, generally, if more than one lines are there and they generally having to be intersect with each other, the two lines that can be intersect at only one point. That is the one thing, if two lines that can be intersect at a one point. But if two parallel lines are there, parallel lines it means what? They cannot be intersect, they should be parallel to each other. So if the parallel lines are there and if we want to be intersect the parallel lines, we have to be draw a specific line which is passed through that two parallel lines, which is generally called the transversal. Now, these are the general topics that we are discussing in our previous standards. Generally, two parallel lines are there. If I am making one line, another line is there. One is called line L, another line M. Two lines are there. If two lines that can be intersect with a specific line, that is called as a transversal. It is called as a transversal. That is called as a transversal. Because L and M, these are the two parallel lines, L parallel. L and M are the parallel lines and T is what? Because transversal. So the two parallel lines that will intersect by the different line, it is called the transversal. Right? So when the two parallel lines that will be intersect by the transversal, it will create the different type of angles. Now if you see that angle number 1, angle 2, angle 3, angle 4, 5, 6, 7, 8. 8 types of different angles that can be created. Now these are the general topics that we are discussing into earlier 7 and 8 set also. So when the two parallel lines that will intersect by the specific line form, it creates the different angles. Now if you see that formation of angles, it creates a different type of angle, like alternate angle, opposite angle, interior angle on the same side of the transversal, linear pair of angle, corresponding angle. These are the generally angles which is created by the formation of the transversal. Generally, if you see the linear pair of angles, like 1 and 2, it's formation of linear pair. 3 and 1 also form linear pair. 2 and 4 also form linear pair. 5 and 7 linear, 6 and 8 linear. Also, you can see that 5 and 6 is linear. So, linear pair is generally a formation is what? So, in a specific angle, a one common arm is same and two different arms are in a different direction, that is form a specific angle, that is called linear pair of angles. Now similarly, 1 and 4 is opposite angle, 3 and 2 is opposite angle, 5 and 8 is opposite, 7 and 6 is opposite. Opposite angles are always the same. Linear pair of angle is always the 180 degree. Similarly, we are discussing about the corresponding angle. Now see that it is a part of the line L and M. So for concept angles say 1 and 5. So 1 and 5 that is corresponding, 2 and 6 is also corresponding, 3 and 7, 4 and 8, these are called as a corresponding angle. Now we are discussing about the co-interior angles on the same side. 3 and 5 is called co-interior angle on the same side of transversal. In the addition, we
180 होता है, 4 and 6 also called as a co-angle angle, इसका deviation 180 का होता है। उसके बाद alternate angle से z form होता है, ऐसे z form रहेगा। 4 और 5 alternate, 3 और 6 क्या होगा alternate angle होगा। ये सारे जो concept हैं, इसमें alternate angle आते हैं, corresponding angles आता है, linear pair of angle आता है, ये सारे angle से concept हमें जो अभी next discussion करना है, exercise उसमें सारे use आएंगे। So that is called as a formation with two parallel lines. अगर किसी भी एक लाइन से इंटरसेक्ट होता है ट्रांसवर्सल तो डिफरेंट तरीके के एंगल्स क्रिएट करते हैं, जिसमें लीनियर पेयर ऑफ एंगल, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, ऑल्टरनेट एंगल, अपोजिट एंगल, कोइंगुलर एंगल और सेम सेट ऑफ ट्रांसवर्सल, ऐसे अलग-अलग एंगल्स होंगे। अकॉर्डिंग टू फिगर कौन सा एंगल है वो हमें आइडेंटिफाई करके उसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना होगा। चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं अपना जो क्वेश्चन दिया है एक्सरसाइज 6.1, उसके कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। हां उसमें मूव करते हैं, उसमें एक क्वेश्चन नंबर 2 जो दिया है काफी एग्जाम में ज्यादा रिपीटेड होता है। नाउ क्वेश्चन नंबर 2 एक्सरसाइज 6.1 का जो क्वेश्चन नंबर 2 है कि वहां पे एक फिगर दिया हुआ है, उस फिगर के अंदर एक्स वाई एज अ स्पेसिफिक फॉर्मेशन ऑफ रे है, ऐसे वर्ड दिया है एक्स वाई, एक्स वाई एज अ स्पेसिफिक फॉर्मेशन ऑफ रे, वहां से एक फॉर्मेशन बनता है ओपी का, ऐसे ओपी लाइन बन रही है, ओ एंड पी, ओपी का ऐसे सेगमेंट बन रहा है और उसमें से जो है वो एक लाइन पास आउट करता है जिसका नाम है एम, ऐसा एम को फॉर्मेशन में पास करता है। ये 90 डिग्री है, ये एंगल ए है, एंगल बी है और एंगल सी है, ऐसा आपको दिया हुआ है। इन दैट एक्सरसाइज 6.1 क्वेश्चन नंबर 2 ऐसा आपको दिया है कि द गिवन फिगर एक्स वाई इट्स अ फॉर्मेशन ऑफ लाइन एक्स वाई एंड लाइन एम एन दैट इंटरसेक्ट एट पॉइंट ओ, एक्स वाई एंड एम एन दीज आर द टू लाइंस टू इंटरसेक्ट एट पॉइंट ओ, ओ पे इंटरसेक्ट हो रहा है और यहां पे फॉर्मेशन दिया है पी ओ वाई इज 90 डिग्री, एंगल पी ओ वाई इज गिवन 90 डिग्री और एक और रेशियो दिया है कि ए इज टू बी इज गिवन 2:3, ए इज टू बी इज इक्वल टू 2:3, तो हमें एंगल सी फाइंड आउट करना है, वी नीड टू फाइंड एंगल सी। नाउ बिफोर सॉल्विंग दिस क्वेश्चन सबसे पहले तो देखिए इसका सॉल्यूशन अगर मुझे करना है तो यहां से लिख रहा हूं सॉल्यूशन, राइट सॉल्यूशन कैसे सॉल्व करेंगे देखिए। सबसे पहले तो OP is called as a ray. OP is a ray which stands on line XY. What is it? OP is a ray stands on line XY. OP is a ray which stands line XY. अगर आप यहाँ देखेंगे तो alternate angle यहाँ पे बन रहा है। कौन सा है? Alternate angle अगर बनेगा आपके हिसाब से एक यहाँ पे दो चीजें आपने ध्यान रखनी है, एक यहाँ से बनेगा POY और एक बनेगा POX, ये दोनों क्या बनेंगे आपके ऑल्टरनेट एंगल बनेंगे, तो आप लिख सकते हैं इसका इंटरनेट लीनियर एंगल बनेंगे POX प्लस POY इज इक्वल टू 180 डिग्री बिकॉज इट इज अ लीनियर एंगल, राइट। So POX plus POY is equal to 180. पर POY हमारे पास कितने का 90 का, तो POX कितने का होगा 90 का हो जाएगा। So angle POX plus 90 degree is equal to 180. So angle POX क्या हो जाएगा 90 degree का हो जाएगा, right? पर अभी आप देखेंगे कि ये जो angle POX है, उसमें OM क्या है उसका bisector है। ध्यान देंगे OM bisects angle POX, तो bisect करेगा तो दो एंगल मिलेगा, एक बनेगा XOM और एक बनेगा POM, दो बनेगा, यहां पर देख सकते हैं एंगल POX इज इक्वल टू POM प्लस एंगल XOM, पर अगर POM और XOM की वैल्यू देखेंगे तो क्या है A और B, तो हम लिख सकते हैं 90 इज इक्वल टू A plus B, पर A plus B का रेशियो क्या दिया है 2:3, क्या लिख देता हूं, पर A is to B is equal to 2:3, तो A is equal to हो गया 2x और B is equal to होगा 3x,
a की वैल्यू 2x और b की वैल्यू क्या है 3x, सो देयरफॉर 90 इज इक्वल टू 5x, तो x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा 18 हो जाएगा, सो a की वैल्यू हो जाएगी 36 और b की वैल्यू हो जाएगी 54, ये 36 और b कितने का मिलेगा 54 का, बट b और c ये दो एंगल्स जो है वो लीनियर पेयर ऑफ एंगल है, यहां पे लिख सकते हैं, यहां पे मैं लिख रहा हूं बट b plus c is equal to 180, क्यों 180 है क्योंकि वो लीनियर है, b plus c is equal to 180 because it is a linear angle, तो b plus c और b की वैल्यू कितनी है 54 है, so 54 degree plus c is equal to 180, so c is equal to 180 minus 54, c की वैल्यू कितनी मिलेगी 126 degree, तो c कितने का मिलेगा आपको 126 degree का मिलेगा। तो ऐसे generally जो corresponding formations है तो जो angles आपको दिए होंगे उस angles के according to आपको identify करना पड़ेगा कि questions की value क्या आ रही है और कैसे आप उसको identify करके solve कर सकते हैं। So we have to be find out कि इसमें कौन सा angle बन रहा है, कौन सा linear pair of angle बन रहा है, उसको identify करने के बाद आप इसको solve कर सकते हैं। I hope कि ये जो पहला question हमने solve किया POX और POY के हिसाब से वो आपको समझ में आया कैसे हम angle C को find out कर सकते हैं। Clear? सेकंड क्वेश्चन नंबर 2 है, चलिए अभी क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करते हैं, इसका 6.1 के क्वेश्चन नंबर 3 को मूव करते हैं, उसके फिगर को ड्रॉ करते हैं, लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 सेम इसी कांसेप्ट का हमें यूज करना है, दैट वी हैव टू यूज द सेम कांसेप्ट, इन क्वेश्चन नंबर 3 में भी एक आपको फिगर दिया है और फिगर के अंदर आपको दिया है कि एंगल PQR इज इक्वल टू एंगल PRQ, PQR इज इक्वल टू एंगल PRQ दिया है, तो हमें प्रूफ करना है कि PQS इज इक्वल टू PRT और उसमें स्पेसिफिक लाइन दिया है PQR और S और T को इंप्लीमेंट किया है, ऐसा इंफॉर्मेशन दिया आपको। ऐसा ही फॉर्मेशन दिया, उसके अलावा एंगल क्यू और एंगल आर आपको दिया है, ओके? सो इसके अंदर ऑलरेडी आपको दिया है कि जो क्यू आर इज इक्वल टू क्या है पी आर क्यू, क्लियर? एंगल पी क्यू आर इज इक्वल टू पी आर क्यू इज गिवन, हमें प्रूफ करना है, टू प्रूफ क्या प्रूफ करना है, एंगल PQS इज इक्वल टू एंगल PRT, ये आपको प्रूफ करना है, एंगल PQS इज इक्वल टू एंगल PRT आपको प्रूफ करना है। तो प्रूफ करने के लिए सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है उसका ये कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे, तो सबसे पहले तो PQ का यूज करेंगे, PQ क्या आपका रे है विच स्टैंड्स ऑन लाइन ST, तो लीनियर पेयर ऑफ एंगल का आप यूज कर सकते हैं, तो उसका ही यूज हम करेंगे, रे PQ stands on लाइन ST, ठीक है, ये जो PQ रे है वो कौन सा लाइन पे है, ST लाइन पे ऑलरेडी दिया हुआ है, सभी आप देखेंगे जैसे फिगर बन जाएगी S T Q और P, तो PQS और PQT क्या बन जाएगा, PQS और PQT आपका लीनियर एंगल बन सकता है, उसके हिसाब से आपको यूज करना होगा, सो उसमें भी आप यूज कर सकते हैं वे PQ या QP व्हाटएवर दैट इज स्टैंड्स ऑन लाइन ST, तो PQS और PQR आर सॉरी PQS और PQR ये वाला एंगल को यूज करना है आपको, वो क्या हो जाएगा PQS एंड PQR दैट फॉर्म्स अ लीनियर पेयर ऑफ एंगल, तो लीनियर पेयर ऑफ एंगल कितने का होगा 180 डिग्री का होगा, उसी कांसेप्ट का यूज करेंगे, एंगल PQS प्लस एंगल PQR इज इक्वल टू 180, इक्वेशन नंबर 1 दे दो, क्यों 180 का हो गया क्योंकि ये लीनियर पेयर है, इट इज अ लीनियर पेयर, ठीक है, इसका सर PQS और PQR क्या हो जाएगा 180 डिग्री का होगा, लीनियर पेयर है। अभी आपने क्या दिखा है कि रे PQ व्हिच लाइंस स्टैंड ऑन ST, तो उसी तरह आप क्या दिखाओगे अभी PR को दिखाओगे, वो भी लाइन ST पे है, सो
year stands on line S. यहां पर बनेगा PRT और यहां पर बनेगा PRQ. So PRT plus PRQ is equal to 180. Question number 2. क्यों? क्योंकि ये भी linear pair है. Because it is also form of linear pair. PRT और PRQ दोनों क्या हो जाएंगे? Linear pair of angles का 180 का. अब दोनों equation को compare करो. Compare equation 1 and 2. दोनों equation को हमें compare करना है. इसका equation क्या है? आपके पास खोलिए दीजिए. PQS plus PQR is equal to PRT plus PRQ. Right? दोनों equation आपने लिख दिए. PQS plus PQR is equal to PRT plus PRQ. बट भैया देखिए PQR is equal to क्या है? PRT ऑलरेडी दिया है. PQR is equal to PRQ पर सेम है. हमारे पास क्या वैल्यू मिल रही है? PQS is equal to PRT. जो आपको प्रूफ करना है PQS is equal to PRT. समझ में एकदम इजी है. केवल कॉन्सेप्ट को आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन से कॉन्सेप्ट पे जो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. अकॉर्डिंग टू आप उसको इंप्लीमेंटेशन दे सकते हैं. क्लियर हो गया सेकंड क्वेश्चन. तो सर थर्ड क्वेश्चन. चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं फोर्थ क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर फोर सेम एज इट इज फैक्ट फॉर्मेशन का दिया है आपको. क्वेश्चन नंबर फोर. अभी क्वेश्चन नंबर फोर अगर देखेंगे तो उसमें भी एक फिगर दिया है. उसमें आपको क्वेश्चन में दिया है कि इफ एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू डब्ल्यू प्लस जेड देन प्रूव दैट कि AOB इज अ लाइन. ऐसा हमें प्रूव करना है. इंफॉर्मेशन दिया है AOB एक लाइन है. उसमें से हमें अलग अलग एंगल प्रूव करने हैं. दैट इज ए दैट इज ओ एंड दैट इज बी. AOB आपने क्या किया है? लाइन फॉर्मेशंस किया है. यहां से एंगल में ऐसे पास आउट करना है. यहां से ऐसे पास आउट करना है. ठीक है. यहां से दो फॉर्मेशन ऑफ एंगल आपने पास आउट किए हैं. 1, 2, 3 और 4. ऐसे चार अलग अलग एंगल्स आपको बन रहे हैं. चलो चार एंगल्स का नाम आपको देना है एक्स वाई जेड डब्ल्यू. ठीक है. ऐसे हमें प्रूफ करना है. चलो डेटा में लिखेंगे x plus y is equal to z plus w. ये ऑलरेडी दिया है. प्रूफ करना है. टू प्रूफ AOB इज अ लाइन. AOB इज अ लाइन. चलो प्रूफ सेक्शन पे जाते हैं. लेट मी मूव ऑन टू द सेक्शन ऑफ प्रूफ. AOB आपको प्रूफ करना है कि AOB क्या है? लाइन. लाइन जो होता है वो हमेशा कितने डिग्री का होता है? स्ट्रेट होता है. तो वो 180 डिग्री के फॉर्मेशन में होता है. राइट. तो यहां पे हमें दिया है कि अभी आप देखेंगे चारों चार एंगल का एडिशन अगर आप करेंगे तो एक सर्कुलर रीजन बनेगा. ये जो x plus y plus z plus w करो ये सर्कुलर रीजन ऑफ एंगल बनेगा. चारों चार एंगल से आप ऐड कर दोगे तो 180 plus 180 कितना होगा? 360 डिग्री का होगा. सो x plus y plus z plus w is equal to क्या हो जाएगा? 360 plus z plus w is equal to क्या? आपके पास x plus y है. z plus w के जगह पर x plus y लिखो. so x plus y plus x plus y is equal to क्या हो गया? 360. x कितनी बार है? 2 times. y कितनी बार है? 2 times. 2 in bracket x plus y कितना हो जाएगा? 360 degree. तो इधर आएगा तो डिवाइड हो जाएगा. तो x plus y कितने का मिलेगा? 180 डिग्री का मिलेगा. तो x और y ये क्या क्रिएट कर रहा है? एंगल AOB. सो AOB इज अ लाइन. क्योंकि लाइन कितने डिग्री का होता है? 180 डिग्री का होता है. सो इफ वी इजीली सॉल्व कि AOB क्या हो जाएगा? AOB इज अ लाइन. क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर 4. चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ. क्वेश्चन नंबर 5 नाउ इन क्वेश्चन नंबर 5 क्वेश्चन नंबर 5 दे दिया है. इसमें ए
एक फॉर्मेशन जो फॉर्म यूज करना उसी का आपको यूज करना है। पहले एक लाइन दिया जिसका नाम है पीओक्यू, पीओक्यू लाइन आपको बनाने ली है, पी ओ क्यू, पीओक्यू आपने क्या बनाया, एक लाइन बनाया है। इस लाइन में से ओ आर और ओ एस ऐसे दो फॉर्मेशन आपको पास आउट करने हैं, ओ आर और यहां से आपको पास आउट करना है ओ एस। अभी क्वेश्चन दिया है कि ये जो फिगर दिया है, फिगर के अंदर POX इज अ लाइन एंड रे QR इज अ परपेंडिकुलर बाईसेक्टर ऑफ PQ, हमें प्रूफ करना है एंगल ROS इज इक्वल टू, क्या प्रूफ करना है लिख देता हूं, टू प्रूफ, प्रूफ करना है आपको एंगल ROS, एंगल ROS इज इक्वल टू 1/2। अभी ये जो फॉर्मेशन है दो एंगल्स का फॉर्मेशन है, QOS माइनस POS, QOS माइनस एंगल POS, ऐसा हमें प्रूफ करना है। वी हैव टू प्रूफ एंगल ROS इज इक्वल टू 1/2 QS माइनस POS यूजिंग दिस फिगर। सबसे पहले तो प्रूफ के लिए कैसे मूव करते हैं, यहां पे सेक्शन देखिए, आइडेंटिफिकेशन जो फिगर का है आपको आना चाहिए कि कैसे आप फिगर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अभी हम यहां पे फॉर्मेशन में हम देखेंगे कि ये जो OR जो है, OR is generally a perpendicular to the PQ. OR is a ray which is perpendicular to which line PQ. We have to write this in ray. OR, OR is what? It is a perpendicular to line PQ. OR is perpendicular to PQ. PQ का perpendicular होगा। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक एंगल बनेगा QOR, वो कितने डिग्री का आपका 90 डिग्री का है, और इधर से भी POR क्या हो जाएगा आपका 90 डिग्री का होगा क्योंकि परपेंडिकुलर है। तो आप देख सकते हैं एंगल QOR इज इक्वल टू एंगल POR इज इक्वल टू 90 डिग्री, राइट। इस पे इक्वेशन नंबर आप बन दे दीजिए, दोनों 90 डिग्री के हैं वो चाहिए तो 90 डिग्री। अभी हमें चाहिए कौन सी वैल्यू QOS और POS है, तो मुझे सबसे पहले क्या फाइंड करना पड़ेगा, QOS फाइंड करना पड़ेगा, इज इक्वल टू POR 90 डिग्री हो गया। अभी हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, QOS, सो एंगल QOS आपको फाइंड करना है। तो QOS में आप देखेंगे कि OR जो उसका बाईसेक्टर है, तो दो पार्ट बनेगा QOR और एक बनेगा ROS, तो आप यहां पे लिख दीजिए QOR प्लस एंगल ROS, इस पे इक्वेशन नंबर 2 दे दीजिए, ठीक है। उसी तरह क्या फाइंड करना है, एंगल POS, तो जब आप एंगल POS आपको फाइंड आउट करना है तो टोटल POR में से ROS को माइनस करना पड़ेगा, POR माइनस ROS, इसको इक्वेशन नंबर 3 दे दीजिए, ठीक है। QOS और POS आपने फाइंड आउट कर लिया, पर इन दोनों को क्या करना है, आपको सबट्रैक्ट करना है, तो लिखिए सबट्रैक्ट इक्वेशन 2 and 3 इक्वेशन को सबट्रैक्ट करिए, तो QOS माइनस POS आपको करना होगा, सो एंगल QOS माइनस एंगल POS इज इक्वल टू, QOS की वैल्यू क्या है आपके पास, QOR प्लस ROS, तो लिख दीजिए एंगल QOR प्लस एंगल ROS माइनस POS की वैल्यू क्या है, POR माइनस ROS, तो लिख दीजिए POR माइनस ROS, ठीक है। चलिए अभी यहां इस ब्रैकेट को रिमूव करते हैं, तो QOS माइनस POS इज इक्वल टू QOR प्लस ROS माइनस POR माइनस माइनस प्लस ROS, ठीक है। सो देयरफॉर QOS माइनस POS इज इक्वल टू QOR माइनस POR, लिखो QOR माइनस POR, ठीक है, एक प्लस ROS, ROS 2 टाइम्स एंगल ROS, ठीक है, 2 टाइम्स एंगल ROS। पर आप देखेंगे कि QOS माइनस POS इज इक्वल टू QOR माइनस POR, QOR और POR दोनों कितने डिग्री के हैं, 90 डिग्री के, QOR प्लस POR 90 डिग्री के हैं,
तो ये 90 माइनस 9 में 0 हो जाएगा, ये हो जाएगा 90 डिग्री माइनस 90 डिग्री प्लस 2ROS, तो हमें क्या मिलेगा एंगल QOS माइनस POS इज इक्वल टू 2 एंगल ROS, क्योंकि 90 माइनस 90 तो 0 हो जाएगा। सो देयरफॉर अगर मुझे एंगल ROS फाइंड करना है तो 2 इस तरफ आएगा तो 1 हाफ हो जाएगा, ब्रैकेट में हो जाएगा एंगल QOS माइनस एंगल POS, ठीक है, जो आपको प्रूफ करना है, क्लियर। तो होप कि आज का जो सेशन अबाउट लाइंस एंड एंगल्स आपने पढ़ा है, कैसे एंगल्स को फाइंड आउट कर सकते हो, उसकी वैल्यू कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आई होप कि ये जो बाकी के जो एग्जांपल्स जो है वो आपको सॉल्व करेंगे अबाउट द इलस्ट्रेशन, और ऐसे ही क्वेश्चंस यू हैव टू बी इंप्लीमेंटेड बाय यूजिंग द डिफरेंट डिजिटल मीडियम्स ऑफ लर्निंग। आज के लिए बस इतना ही, व्हेन वी मीट टुमारो वी डिस्कसिंग अबाउट द मोर अहेड ऑफ चैप्टर 6 लाइंस एंड एंगल्स ऑफ एक्सरसाइज 6.2 एंड 6.3 हाउ वी कैन बी एबल टू दिस क्वेश्चन। So students, once again keep updating our knowledge by using different digital mediums. Once again, we'll meet tomorrow. Stay home, stay safe, take care and bye.